नमस्कार दोस्तों, और कैसे हो आप लोग। अभी इसके पहले आपको वीडियो में दिखाया था आंधी आ रहा था। अभी गर्मी के मौसम में आप लोग देख सकते हैं कितना तेज यहाँ पे बारिश हो रहा है। अभी गोरखपुर जिले में है हम लोग, इतना तेज बारिश हो रहा है आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पे गाय भैंस भी खा रही है। भाई दिखा भैंस को, बहुत तेज बारिश हो रहा है यहाँ पे। और आप देख सकते हैं कि इधर मिट्टी भी गीला हो गया पूरा। और यहाँ पे एक मेरा छोटा बहने है, यहाँ पे देख सकते हैं आप, पानी का आनंद ले रहा है।